आज देखिए हमारा पास माइक्रोटेक का एक B8 इन्वर्टर आया है। इसमें प्रॉब्लम हो रहा है, यूपीएस ऑन हो रहा है, ये देखिए आउटपुट लाइट भी जल रहा है, लेकिन इसमें बीप साउंड आ रहा है जब भी एसी ऑन कर रहा हूँ। हमारा ट्रांसफार्मर चेक किया हो, ट्रांसफार्मर का फीडबैक यार ओके है, फिर भी इसमें हमारा बीप साउंड आ रहा है। एक रिले खराब था, वो भी चेंज किया, फिर भी बीप साउंड आ रहा है। ये देखिए मैं ऑन करता हूँ, मेन आता है, आने के बाद ही बीप साउंड आ जाता है। और मैं अभी बैटरी से निकाल देता हूँ, बैटरी से निकाल दिया हूँ। अभी देखिए मैं ट्रांसफार्मर का फीडबैक को यार आप लोगों को चेक करके दिखाता हूँ। मीटर में फीडबैक को यार ट्रांसफार्मर का सेंस खराब होने से हमारा फीडबैक नहीं आता है, लेकिन इसमें ऐसा नहीं है। तो ये देखिए मीटर को हमने कंटिन्यूटी मोड में रखा हो और ट्रांसफार्मर का सेंसिंग वायर चेक करता हूँ। हमारा पूरा कंटिन्यूटी आ रहा है, देखिए। तो इसको हम आगे चेक करते हैं, आगे चेक करके देखते हैं हमारा प्रॉब्लम कहाँ से निकलता है। हमने इसमें क्या क्या किया हुआ अभी तक देख लीजिए। ये रिले ख़राब था, रिले चेंज कर दिया हूँ, रिले चेंज किया हूँ। फीडबैक ट्रांसफार्मर का ये बिल्कुल सही है, और यह का जो 4 डायोड लगा है ये भी सही है। बीप साउंड आने से आपको क्या क्या चेक करना है, पहले ये ट्रांसफार्मर का सेंसिंग चेक करना है। इसमें कंटिन्यूटी आ रहा है तो ये जीनर ये जो 4 डायोड लगा है, ये 4 डायोड से चेक कर लेना है। M7 का डायोड है ये भी ठीक है। तब आपको क्या करना है, रिले चेक करना है। रिले चेक करने का बाद रिले ख़राब है तो चेंज कर दीजिए। उसका बाद अब फिर भी बीप साउंड आ रहा है तो आपको ये ट्रांजिस्टर चेक करना है। यहाँ पे 2 डायोड भी लगा है, 2 डायोड चेक करना है। 15 वोल्ट का 2 डायोड और 2 NPN ट्रांजिस्टर है 2 रिले का साथ, ये दोनों चेक करना है। तो मैं यहाँ तक तो कर लिया हूँ, अभी रिले भी चेंज कर दिया हूँ। अभी बाकी बचा है मेरा 2 SMD ट्रांजिस्टर और 2 जीनर डायोड। ऐसे मीटर से मापने से तो वो सर्किट में अच्छा दिखा रहा है, लेकिन हमारा काम नहीं कर रहा है। इसलिए हम क्या करेंगे, अभी ये देखिए एक NPN ट्रांजिस्टर और साथ में एक जीनर डायोड 15 वोल्ट का, और यहाँ पे भी एक SMD ट्रांजिस्टर और एक 15 वोल्ट का जीनर डायोड। ये चारों हम चेंज कर देंगे डायरेक्टली, क्योंकि ये कभी कभी लीक हो जाता है, थोड़ा बहुत लीक हो जाने से काम नहीं करता है। तो ये चारों हम चेंज करते हैं, चेंज करके आपको दिखाते हैं। तो देखिए ये चारों हमने चेंज कर दिया। ये 2 डायोड काला डायोड था, लेकिन काला डायोड है नहीं हमारा पास, तो हमने जीनर लगा दिया हो। और 2 NPN ट्रांजिस्टर था वो भी चेंज कर दिया है। NPN ट्रांजिस्टर भी ठीक दिखा रहा था और दोनों डायोड भी ठीक दिखा रहा था, फिर भी हमने चेंज कर दिया। अभी देखिए मैं ऑन करता हूँ सेट को। यूपीएस ऑन हो गया, अभी चार्जिंग मोड पे डालता हूँ। देखिए हमारा चार्जिंग भी आ गया और फैन भी चल रहा है। तो कभी भी माइक्रोटेक B8 में आप लोगों का बीप साउंड का प्रॉब्लम आने से जो बोला हूँ मैं वो चेक कर लीजिएगा। 100% आपका बीप साउंड का प्रॉब्लम चला जाएगा। सिर्फ सेंसिंग ट्रांसफार्मर ख़राब होने से बीप साउंड नहीं आता है, रिले ख़राब होने से भी बीप साउंड आता है, SMD ट्रांजिस्टर ख़राब होने से भी बीप साउंड आता है, और ये दोनों डायोड लीकेज होने से भी बीप साउंड आता है। ये चेक कर लेने से आपका बीप साउंड का प्रॉब्लम चला जाएगा, ज़रूर अब सक्सेस हो जाएंगे।
वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो लाइक शेयर कीजिए। थैंक यू फॉर वाचिंग। मिलते हैं अगला वीडियो में।